दोस्तों अभी के मौसम में बहुत सारे लोगों को अक्सर गले में इन्फेक्शन, खांसी, सर्दी, जुकाम, ठंडी चीजें खाने के कारण गला पूरी तरह से जाम हो जाता है। बंद गला, गले में खराश, छाती में बलगम जमने जैसी शिकायत अक्सर रहती है। लगातार खांसने की वजह से छाती में दर्द रहने लगता है, जिस वजह से रात को नींद भी अच्छे से नहीं आती। अगर आप भी इस समस्या से परेशान हैं, आपका भी गला जाम हो गया है, गले में खराश है, लगातार खांस रहे हैं, तो आज का यह घरेलू उपाय आपको बहुत फायदा देने वाला है। ये जो उपाय मैं आपको बता रहा हूं, ये उपाय बहुत ही इजी है, बहुत ही सस्ता है, जिसे हम किचन में रखी चीजों से तैयार करने वाले हैं, जो बहुत ही नेचुरल है। आपको इसके लिए बाहर से कुछ भी चीज लाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और फटाफट तैयार हो जाने वाली रेमेडी है। इस उपाय के लिए आपको सिर्फ लेना है दोस्तों गार्लिक, यानी कि लहसुन। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीफंगल, एंटीवायरल जैसे तत्व मौजूद होते हैं। लहसुन खाने से दोस्तों कोलेस्ट्रॉल कम होता है, जिससे हार्ट हेल्दी रहता है। आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम में कहा गया है दोस्तों कि लहसुन धरती की अमृत है। लहसुन खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, जिससे हार्ट आपका हेल्दी रहेगा। इससे शुगर लेवल कंट्रोल करने में मदद मिलती है। लहसुन कई तरह के इन्फेक्शन से हमें बचा कर रखता है। किसी किसी को लगातार खांसी की समस्या रहती है ना, गले में दर्द रहता है, ऐसा एहसास होता है कि गले में कफ जम गया है, कुछ चुभन सा लग रहा है, गले में कुछ अटका हुआ है, ऐसा फील होता हो, जिस कारण बार बार आपको खांसी आती है और इस वजह से गले में सूजन आ जाती है, तो ऐसे में यह लहसुन उसमें बहुत फायदा करता है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, 4 कली लहसुन छिलकर ले लेंगे। ये देखिए इस तरह के एक बार में 3 से 4 कली लहसुन का इस्तेमाल करना है। अगर लहसुन की बड़ी कलियां हैं तो यहाँ पर 2 से 3 कली का इस्तेमाल कीजिएगा, और इस तरह का छोटी कलियां हैं तो आपको 4 कली लहसुन की ले लेनी है। इन लहसुन को छिलने के बाद कूट लीजिएगा किसी चीज से। ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इस उपाय को बनाए ना, तो तुरंत लहसुन छीलकर आपको कूट लेना है और तुरंत इस उपाय को तैयार करना है ना। इस उपाय को बनाकर स्टोर करके नहीं रखना है। लहसुन की कलियों को अच्छे से कूटने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर देना है, 3 से 4 चम्मच के बराबर। बहुत ज्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, इतना पानी मैं यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। इससे क्या होगा, लहसुन का सारा गुडनेस इस पानी के अंदर चला जाएगा। अब पानी यहाँ पर आपको डालना है गर्म पानी, ठीक है। आपको यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल करना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे मैं बताता हूँ इस उपाय को तैयार कैसे करना है। पानी डालने के बाद लहसुन को लगभग 4 से 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। अब क्या कीजिए, एक कांच का गिलास लीजिए। अब आपको क्या करना है, इस लहसुन का जो आपने कटोरी में रखा था, इसको इस गिलास में डाल देना है। फिर आपको इसके अंदर आधा गिलास से थोड़ा सा ज्यादा पानी ऐड कर देना है। यहाँ पर आपको गुनगुना पानी इस्तेमाल करना है। पानी को हल्का सा गर्म कर लीजिएगा और इतना पानी लगभग इसमें डाल दीजिए, यानी आपका गिलास 1/3 भर लेना है। लेकिन पानी यहाँ पर आपका गुनगुना होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अब इस पानी को लगभग 7 से 8 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे कि पानी की जो गर्माहट है थोड़ा कम हो जाए, और साथ में क्या होगा, लहसुन का सारा पौष्टिक तत्व पानी के अंदर आ जाएगा। 7 से 8 मिनट के बाद आपको इसमें ऐड कर देना है लगभग 2 से 3 चुटकी सेंधा नमक, रॉक सॉल्ट। इससे ज्यादा नमक इसमें नहीं डालना है ना, और इसे अच्छे से मिला लेना है। आपको यहाँ पर सेंधा नमक का ही इस्तेमाल करना है। अगर कहीं आपको सेंधा नमक ना मिले, कोई ऑप्शन ना हो, तो आप यहाँ पर जो घर पर हम खाने में इस्तेमाल करते हैं ना सफेद नमक, वो नमक ऐड कर सकते हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि सेंधा नमक ही इस्तेमाल में लाए। अब देखिए दोस्तों, इस पानी को आपको इतना ठंडा रखना है जिससे कि आप आराम से गार्गल कर सकें, यानी गरारे कर सको। एकदम ठंडा नहीं होने देना है, नहीं तो ये वर्क नहीं करेगा। इस पानी को कम से कम 5 से 6 मिनट लगातार, जैसे एक बार में अपने मुंह में पानी लिया ना, तो उसको आप कम से कम 1 से 1.5 मिनट के लिए मुंह में रखकर गार्गल कीजिए। इस तरह से पूरे पानी का इस्तेमाल करना है। इसका इस्तेमाल के तुरंत बाद आपको फायदा दिखने लगेगा, गले की सारी परेशानी दूर होने लग जाएगी। दोस्तों जब हम रात को सोने के लिए बिस्तर में जाते हैं तो लगातार खांसी, गले में इन्फेक्शन, खराश बहुत परेशान करती है। तो आपको इस पानी से गरारा रात को सोने से पहले जरूर करना है, यानी कि इसे आप 2 बार सुबह शाम कर सकते हैं। जिनको खांसी बहुत परेशान करती है, किसी किसी को सूखी खांसी रहती है जिस वजह से अच्छे से सो नहीं पाते हैं, छाती में दर्द रहने लगता है, तो ऐसे में उन लोगों को इस पानी से तो गार्गल करना ही है। साथ ही क्या करना है, 3 से 4 काली मिर्च लेना है। आपको 3 से 4 काली मिर्च के दाने लेने हैं। जिनको कफ वाली खांसी है वे लोग 3 से 4 काली मिर्च लेकर 1 चम्मच शहद के साथ चबा चबा कर खा जाएं। लेकिन ध्यान रखिएगा, आपको चबा चबा कर आराम से खाना है, इसके रस को ढकते जाना है शहद के साथ, आपको अच्छा लगेगा। अब जिनको सूखी खांसी है वे लोग क्या करें, काली मिर्च को घी में थोड़ा सा भून लें और घी में भुने हुए काली मिर्च को शहद के साथ चबा चबा कर खाएं। तो इस तरह आप लेंगे ना, तो जिनको भी सूखी खांसी की परेशानी है उसमें बहुत फायदा करेगा।
दोस्तों ये इतना जबरदस्त घरेलू उपाय है कि इसके एक बार के इस्तेमाल से आपको फर्क नजर आने लगेगा। गले की खराश, खांसी, छाती में जमा कफ की परेशानी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो आप इस रेमेडी को एक बार जरूर इस्तेमाल करके देखिएगा, बहुत ही इफेक्टिव है। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।